देखिए फ्रेंड्स, कभी भी अगर स्टार्टर मोटर में साउंड आने लग जाए तो आपको क्या करना होता है कि स्टार्टर मोटर को खोल के इसके पीछे यहाँ पे एक बेयरिंग लगी होती है, नीडल बेयरिंग। तो उसे क्या होता है, लुब्रिकेट करना होता है। इसे केवल ऑयल से ही आपको लुब्रिकेट कर देना चाहिए। इसमें कुछ लोग क्या करते हैं, ग्रीस लगाते हैं, तो ग्रीस आपको नहीं लगाना है, सिर्फ ऑयल लगाना है। ये जो प्रॉब्लम होती है स्टार्टर मोटर के साउंड की, ये हमेशा ठंड के सीज़न में आती है, क्योंकि इंजन ऑयल मोटा होता है और ठीक से उसमें आता नहीं है, तो उसमें ये प्रॉब्लम आती है। और या फिर जिनकी बाइक्स बहुत कम चलती है उसमें ये ज़्यादातर प्रॉब्लम आती है। तो सिर्फ आपको इसको लुब्रिकेट करना है। ठीक है फ्रेंड्स, जब आप फिट करेंगे तो फिट करते वक्त यहाँ पर आपको हल्का सा इसमें ऑयल लगा देना होता है। अंदर खोल के यहाँ पे आपको कोई भी ऑयलिंग नहीं करनी है।